फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे फ्रेंच फ्राइज़। बाजार जैसी दिखने वाली फ्रेंच फ्राइज़ आज हम घर पे बनाएंगे। उसके लिए हमने ये बड़े आलू लिए हैं। ऐसे लंबे साइज़ में बड़े आलू लेने हैं, जिनको हमने ऐसे छील लेना है। फिर ऐसे लंबे टुकड़ों में काट लेना है। देखिए, बताता हूँ काट के। देखिए, ऐसे लंबे बड़े टुकड़ों में काट लेना है। इसे पानी में 3-4 बार अच्छे से धोना है, ताकि इसका जितना भी स्टार्च हो वो पूरा निकल जाए। ठीक है, 3-4 बार साफ पानी में धोना है। ये हमने बड़े पतीले में पानी गरम करा है, उसके अंदर ये 4 चम्मच नमक डाल देंगे। देखिए, पानी को गरम कर देना है, ज़्यादा बॉईल नहीं करना हमें। उसके अंदर ये आलू के स्लाइस डाल देंगे। देखिए, पूरी स्लाइस डाल देते हैं हम आलू की। ये देखिए, ऐसे टूट जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा ये हो गए हैं। फिर हमें इसे निकाल के और धूप में साफ़ कपड़े में ऐसे सुखा लेना है, करीबन 1 घंटे तक। इसको पूरा ड्राई नहीं करना, सिर्फ सुखाना है। देखिए, जितना पानी था वो सूख चुका है। अब इसे हम हाफ़ फ्राई करेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाने पे इसे हाफ़ फ्राई कर देना है हमें, पूरा फ्राई नहीं करना है इसे। ये इससे हम एक बार फ्राई करके फिर डीप फ्रीज़ कर देंगे हम। डीप फ्रीज से क्या होता है कि इसमें एकदम कुरकुरापन आता है ऊपर से, और अंदर से सॉफ्ट रहता है, एकदम बाजार जैसा लगता है। देखिए, इसे निकाल के बताता हूँ हाफ़ फ्राई कैसे होता है। ये देखिए, ये हाफ़ फ्राई हो गए हैं। इसे कोई भी टिश्यू पेपर या पेपर में निकाल दीजिए, ताकि ऑयल निकल जाए। ये देखिए, इसे डीप फ्रीज़ कर देना है, करीबन 4 घंटे तक डीप फ्रीज़ करना है। ये ऐसे जम जाएंगे। अब ये फुल फ्राई करने के लिए तैयार है। ये तेल गरम हो गया है। इसे अब हम फ्राई कर देंगे पूरा। एकदम गोल्डन कलर आ जाएगा इसमें, बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट होगा ये। देखिए, हो गए हैं ये। देखिए, एकदम बाजार जैसे फ्रेंच फ्राइज़ है ये। इसे निकाल देते हैं प्लेट में। देखिए, तैयार है फ्रेंच फ्राइज़। अगर मेरी वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।